इसमें पहले प्लेट को लगा देंगे और 2 स्क्रू जो छोटे वाले हैं उनको लगाएंगे। इसके बाद गियर बॉक्स लगाएंगे, अच्छे से दबा देंगे। उसके बाद इसके बोल्ट को लगाएंगे। स्पिनर से टाइट कर लेंगे। ये 10 नंबर छोटा बोल्ट है, इसको भी लगा देंगे। और फिर टी से इसको टाइट कर लेते हैं। अब इसको वायरिंग सेट करके उसके ऊपर ड्रेन मोटर और ड्रेन वाल्व को सेट कर लेंगे। सेट होने के बाद इसमें बोल्ट लगा देंगे। तो कनेक्टर लगा दिया और उसकी वायरिंग लगा दी। चल जाएगा, इसको भी वैसे ही टाइट कर देंगे। अब ड्रम को असेंबल कर देते हैं। इसको सेट करके खांचे में बिठा के नीचे से दबा देंगे। अब इसके ऊपर बैलेंस रिंग को लगा देंगे। इसको बराबर सेट होने के बाद इसमें स्क्रू लगा लेंगे। अब इन स्क्रू को टी स्पिनर से टाइट कर लेंगे। इस टब में सस्पेंशन रोड लगा लेंगे। यह हमने पहले से मार्किंग कर रखी थी। ताकि लगाने में इजी रहे। इस टब में ब्लू वाले सस्पेंशन पीछे साइड और आगे वाले में वाइट है। इसको सेट करने के बाद अब इसको बॉडी में लगाते हैं।
इसको रख के लॉक से निकाल के दूसरे होल्डर में बिठा देना है। ये सेट हो गया। अब इसमें ड्रम को लगाते हैं। इसमें स्प्रिंग वाइसर है और ये 36 mm नट है। ये हमारे पास 36 mm का स्पेनर है। इसको थोड़ी सी चोट मार के टाइट कर लेंगे। इसको टाइट करना जरूरी है। वीडियो डालता है यूट्यूब? हाँ, डाल लेते हैं। ये प्रॉपर टाइट हो गया है। एक साइड ही घूमने का, इसके दूसरी साइड घूमने का। इसके बाद इसका जो कवर है उसको लगा देंगे। सारे स्क्रू को लगा देते हैं। अब इसकी वायरिंग कर लेते हैं। इसके मेन कनेक्टर को लगा देंगे। ये कैपेसिटर का है। वाटर लेवल सेंसर की पाइप है। लॉक लगा देंगे ताकि एयर बाहर नहीं निकले। ड्रेन पाइप को लगाए। यहाँ इसके सोलिनोइड ऑयल में हमें कनेक्टर लगा देंगे। वाटर लेवल सेंसर का काम करेंगे इसको। ये इसकी मेन लाइन है, वाइट और ब्लैक। ये अर्थिंग का है जो नीचे से बॉडी में लगा देंगे। यहाँ हम पीसीबी में कनेक्शन कलर टू कलर मिला देंगे और ये कनेक्टर सब अलग अलग होते हैं जो एक दूसरे में नहीं लगेंगे। इसको लगा के थोड़ा स्लाइड कर देंगे तो ये फिट हो जाएगा। इसका ये पल्सेटर इसको लगाते हैं।
अब ये फिट हो गया है पूरा। इसका जो बैक कवर वो उसको लगा दिया है। अब इसको पावर देके चालू करते हैं। स्पिन पे लगाते हैं ताकि हमें जो वाइब्रेशन है वो पता चल जाए। 7 मिनट पे आ गया है। अब इसका ड्रम ये स्टार्ट हो गया है।